हमारे पास एक कस्टमर की कंप्लेंट आई थी, तो उनका ऑर्डर नहीं ऑन हो रहा था। तो हमने जाके देखा तो F1 एरर कोड आ रहा था। F1 एरर कोड आ रहा था, तो हम कंप्रेसर लेकर गए अपना पुराना, चला के देखा तो उनका कंप्रेसर ख़राब था। अपना पुराने वाले कंप्रेसर से चलाया तो चल गया। तो फिर हम नया कंप्रेसर लेकर आए। तो हमने इसमें नया कंप्रेसर लगाया। नया कंप्रेसर लगा दिया तो चेंज हो गया, तो ऑर्डर पूरा ऑन हो गया।